कौवा हमारे आसपास के वातावरण में बहुत ही आम पक्षी है। कई लोग इसकी आवाज़ से परेशान होते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कौवा प्रकृति का एक बेहतरीन सफाई कर्मी है। यह कचरे से खाना ढूंढकर खाता है, जैसे सड़ा गला खाना, फलों के छिलके या फेंका हुआ मांस। इस तरह ये हमारे पर्यावरण को साफ रखने में मदद करता है। चाहे शहर हो या गांव, कौवा रोजाना कचरे को कम करने में अपनी भूमिका निभाता है। इसकी मौजूदगी इस बात का संकेत है कि पर्यावरण में संतुलन बना हुआ है। इसलिए कौवे को नज़रअंदाज करने के बजाय हमें इसे सम्मान की नज़रों से देखना चाहिए। प्रकृति के इस भरोसेमंद सफाई कर्मी को हमें सराहना और सुरक्षा देनी चाहिए, क्योंकि ये हमारे लिए निस्वार्थ सेवा कर रहा है हर दिन।